आज मैं आपसे परफेक्ट फ्रेंच फ्राइज की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए ज्यादा कुछ करना नहीं है। इसके लिए सबसे पहले आलू को पील करके लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लेंगे। बहुत ज्यादा पतला है, बहुत ज्यादा मोटा नहीं कट करना है, यानी कुछ इस तरीके से कट करना है। आलू को अच्छे से वॉश करके गर्म पानी में डालेंगे और इसमें नमक डाल के इसे 80% तक कुक कर लें। उसके बाद इसे निकाल के थोड़ा ठंडा हो जाने देंगे। ठंडा होने के बाद इसमें कॉर्नफ्लोर डाल के अच्छे से कोट कर लेंगे। इसे फ्राई करने के लिए गरम तेल में डाल के हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे क्रिस्पी होने तक। उसके बाद इसे निकाल के इसमें डालेंगे काला नमक, चाट मसाला और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज बनके रेडी हो गया है। रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। एंजॉय कीजिए और खुश रहिए।